छोटी ग्वालटोली थाना क्षेत्र स्थित यशवंत प्लाजा में मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान में शुक्रवार देर रात आगजनी की घटना के चलते दुकान में लाखों रुपए का नुकसान सामने आया है। फायर कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर पाया काबू। इंदौर में शुक्रवार देर रात छोटी ग्वालटोली थाना क्षेत्र स्थित यशवंत प्लाजा में वाशिम मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान में अचानक आगजनी की घटना सामने आई है। दुकान में ग्राहकों के रिपेयरिंग के लिए रखे लाखों रुपए के मोबाइल सहित फर्नीचर आग की चपेट में आने से जलकर खाक हो गया है। दुकान में आग लगने के कारण पूरी बिल्डिंग में धुआं भर जाने के चलते फायर कर्मियों को आग बुझाने में काफी समस्या का सामना करना पड़ा। फिलहाल मौके पर 2 गाड़ी और 3 टैंकरों की मदद से फायर कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया है। ना तो अब ये है कि हम लोग जब आए यशवंत प्लाजा में तो काफ़ी धुआं हो रहा था, तो अंदर जाके पता लगाया कि बोला अंदर कोने में एक दुकान में आग लगी है। देखा तो एक ताला तो हमने तोड़ दिया था, दूसरा ताला तोड़ने में दिक्कत आ रही थी, अलग टाइप का ताला था। तो ये जो मालिक हैं दुकान के उनको सूचना करवाई, सूचना करवा के वो भी आए। दुकान का क्या नाम है? दुकान का क्या नाम सामने आ रहा है? दुकान का वसीम मालिक हैं उनके, सोल्यूशन नाम के नाम से मोबाइल वसीम मोबाइल वसीम।